आज मैं आपके साथ खेलूँगा सबवे सफर। इसमें तो मैं इतना एक्सपर्ट नहीं हूँ, फिर भी हाई स्कोर करके बता दूँगा। मैं सोच रहा हूँ कि एक अच्छा खरीदूँ। मेरा तो फेवरेट यही है जो आप देख रहे हैं यहाँ, लड़का। हाँ, देख रहे होंगे, ये जो देख रहे हैं ना आप, वो मेरा फेवरेट है, जो आपको ऐसा उंगली होता है। और ये नया अपडेट है सबवे सफर का। देख लो, इसकी आवाज भी अलग है। मैं खरीद रहा हूँ, मैं खरीद रहा ये वाला मैंने खरीद लिया, इसको सिलेक्ट भी कर लिया। और इससे मुझे बहुत चीज मिली। मैंने खरीद लिया, अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। बहुत तंग करके, इसलिए मैं अभी इसको नहीं ले रहा हूँ। इससे मुझे बहुत मारता। बना लिया है। तो मैं चूल्हे से जिंदा हो जाता हूँ। इसको बनाने में आ रहा हूँ, इसको बना लिया। ऐसे वक्त मिलना चाहिए यार अपन को। चुंबक क्या बोलते इसको? अरे यार, मरते मरते चलो थोड़ा से वक्त मिली। ओहो,
दो हाई स्कोर। ओके दोस्तों, मैं हाई स्कोर बना लिया है। मैंने की भी ली, जो कि आज ली थी, आज नाश कर दी। और हाई स्कोर बना लिया था। ये देखो दोस्तों, मैंने हाई स्कोर बना लिया है और मैंने ये खरीद भी लिया है, आप देख सकते हैं। और देखते हैं और कुछ मिलेगा क्या साल में भी। अरे कुछ तो मिला सेल में, और मालूम चला कुछ नहीं मिला। वाह, ठीक है तो दोस्तों, मैं किस पे हूँ। वाह, दो पे ना चालू निकल जाऊंगा। ओहो, क्या कर गया। अब देखते दोस्तों खरीद पाता हूँ कि नहीं। ये खरीदता यार क्यों। ओह दोस्तों, अपने पास इतने पैसे नहीं है। ओहो, ओके तो दोस्तों